क्या है चीकू? दीदी को क्यों बुला रहे हो? आ जाओ। दीदी आई है ना, रात को थक गई थी तो सो रही है अभी। क्योंकि थक गई थी सो रही है। ऐसा करो, तुम भी खाना तो खा ही लिया है तुमने। तुम भी थोड़ा सो लो। फिर रात में 9 बजे तुम और दीदी लाइव आओगे भूत पैरेट दा पर। समझे? दीदी के साथ लाइव आना है रात में 9 बजे। हाँ। सबसे बाय कर लो, बाय।